तो सर आप बताइए कि आपको अभी ट्रीटमेंट के बाद कैसा महसूस हो रहा है? देखिए, स्थिति ये है कि पहले तो हमारा यहाँ इतना तक उठ रहा था, हम्म, उसके ऊपर बहुत दर्द था, हम्म, है ना। अभी राहत है, हम्म। उम्मीद करते हैं कि और भी राहत हो जाए, है ना। जैसे आप एक चीज बता रहे थे, कुछ हाथ उठा हाँ, करके। हाथ अभी ये इतने से ज़्यादा सीधा नहीं हो पा रहा था, हम्म। लेकिन अभी है, अभी तो यहाँ तक जा रहा है, यहाँ तक है और अभी। पेन पेन जो हो रहा पेन से बहुत रिलीफ है अभी। पेन से रिलीफ है ना रिलीफ आपको? है, बहुत रिलीफ, सच में रिलीफ है, हम्म। सच में रिलीफ है। चलिए सर, है अभी ना? एक दो बार और आप आइएगा, आपको पूरी तरह से आपको एकदम मतलब एकदम। पेन कब मुक्त आना होगा रहेगा। डॉक्टर साहब, ये बताइए। आपको बता दे रहे हैं, आप 2 दिन बाद तीसरा दिन आप आ जाइएगा। ठीक है। ठीक है।